जीरान जैसे कि हम लोग गुलशन इकबाल के इलाके हाशिमकोट में मौजूद है, जहाँ पे रेलवे की जगह जो है इस पर कब्जा करके और झुग्गियाँ जो है वो बना के जो है किराए पे दी गई हैं, जो कि फी झुग्गी 1000 रुपये किराया लिया जाता है और लाइट की बिल जो है बिजली का बिल उसकी मद में जो है 500 से 600 रुपये फी झुग्गी ली जाती है। जबकि आप देखते हैं यहाँ पे 200 से ज़्यादा झुग्गियाँ जो है बनाई गई है और फी झुग्गी यहाँ से जो है किराया लिया जाता है। तो यहाँ पे झुग्गी में जो मौजूद यहाँ पे जो रहते हैं रहायशी, आइए उनसे बातचीत करते हैं। कितने अर्से से आप यहाँ पे रह रहे हैं या कितना आपसे किराया लेते हैं? लाइट का बिल कितना लेते हैं यहाँ पे? किराया लेते हैं 100 रुपया, मेरे ख्याल झुपड़ी का ले रहे हैं। अंदाजन कितनी झुग्गियाँ यहाँ पर होंगी टोटल? 250-300 होगी। वो कौन है जो आपसे किराया लेते हैं या बिजली का बिल लेते हैं? वो कौन लोग हैं? वही कम से इधर के लोग हैं। तो आपको मालूम है ये जगह जो है वो रेलवे की है और इस जगह पे कब्जा होके झुग्गियाँ जो है किराए पे दी हुई हैं? ये तो पता नहीं मुझे, हम तो किराया दे रहे हैं, हमको पता नहीं कब्जे की है क्या, कैसी है कैसी नहीं है। कितना किराया देते हैं महीने का और लाइट का बिल वगैरह कितना देते हो आप? 500 रुपये बिजली का बिल होता है, 1000 रुपये किराया होता है। बिजली का जो बिल ये लेते हैं 500 रुपये या 600 रुपये आपसे लेते हैं, तो आपके पास कोई बिल आता है या जो यहाँ पे जो आपसे किराया लेते हैं, जो मालिक मकान यहाँ पे बने हैं वही आपसे लेते हैं? हमें नहीं पता कि बिल आता है क्या, जो जिसने लाइट लगवाई वो हमसे लेते हैं। तो यहाँ पे कोई मीटर वगैरह तो है नहीं, ना ही कोई पीएमटी है, तो कुंडे की लाइट यहाँ पे दी हुई है। शायद दी हो, ये हमें नहीं पता, हमें तो लाइट से मतलब है। आपसे बाकायदा तौर पे हर महीने किराया 1000 रुपये किराया और बिजली का बिल लिया जाता है। जी। चाचा जी कब से रह रहे हैं आप इस इलाके में? कम से कम ना तो हमें 30-35 साल हो गए इधर। तो बाबा जी कितना आपसे किराया लिया जाता है? लाइट का बिल वगैरह कितना आपसे लिया जाता है हर महीने? सिर्फ बिल लेते हैं 600 रुपया देते हैं, किराया मैं नहीं देता। बिल आपसे जो लेते हैं बिजली का, तो आपके पास कोई बिल आता है या आप डायरेक्ट जो लेते हैं बंदे उन्हीं के हाथ में देते हो आप? जो डायरेक्ट जिन्होंने लाइट लगवाई है ना वो लेते हैं। अच्छा, ये आपको मालूम है, इतना मालूम है कि जगह जो है कब्जे की है, रेलवे की जगह है? ये जगह ये भी तो हमारे को पता नहीं, रेलवे की जगह है, मालूम नहीं है, हम वैसे बैठे हुए हैं। यहाँ का लाइट का बिल और ये किराया जो है ना, यहाँ के जो जिन्होंने कब्जा किया हुआ उन लोगों ने वो लेते हैं। तो यहाँ पे ना तो मीटर है ना कोई पीएमटी है, तो लाइट कुंडे की उन्होंने दी हुई है, उसका भी बिल लेते हैं? हाँ, उसका बिल लेते हैं। अच्छा, आप लोग जब इनको बिल देते हैं तो आपके पास कोई बिल आता है या वैसे ही आप देते हैं? उनके पास आता होगा, हमारे पास नहीं। जी, रेलवे की जगह है, जो गिलानी रेलवे स्टेशन की जगह है, यहाँ पे जितने भी कब्जे हुए हुए हैं मुख्तलिफ बिल्डर्स की जानिब से या मुख्तलिफ लोग हैं जो कब्जा माफिया बनी हुई है छोटी छोटी, तो इनके लिए रेलवे की जानिब से जो है क्या कार्रवाई की जा रही है? क्या आपके जो अफसरान हैं उनकी तरफ से क्या क्या कार्रवाई की गई हैं? इनकी कुछ जगहें जो है खाली कराई गई हैं, काम रोके गए? जी देखें, यहाँ पर रेलवे की तरफ से काफ़ी कार्रवाई हुई हैं। जो बिल्डर माफिया जो कब्ज़ा मार कर बैठे हुए हैं उनके खिलाफ़ FIR भी करवाई गई हैं और काफ़ी जो केसेस हैं वो भी कोर्ट में चल रहे हैं। जिसके अलावा सर्कुलर रेलवे में बहुत काम चल रहा है, उस हवाले से भी मीटिंग्स हुई हैं। तो उसमें ये अफसरान का कहना था कि जल्द से जल्द ये जितना कब्ज़ा माफिया जो कब्ज़ा मार कर बैठे हुए हैं इनका यहाँ से सफाया किया जाएगा और इनके खिलाफ़ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। जिस तरह के गुज़िश्ता रोज़ औरंगी टाउन स्टेशन पर कार्रवाई की गई है, सर्कुलर रेलवे ऑपरेशन जारी है, काफ़ी हद तक सफाया हो चुका है और काफ़ी हद तक होगा, आगे जारी है अभी। आइंदा 1-2 रोज़ में ये कि यहाँ भी इस हवाले से आना है गिलानी रेलवे स्टेशन पर, इसी हवाले से विज़िट भी है अफसरान का और सर्कुलर रेलवे की जो ज़मीनें कब्ज़ा माफिया ने कब्ज़ा की हुई हैं तो वो इन्होंने वागुज़ार करवानी है। जो मार्किंग की गई है उसमें रेलवे की जगह कितनी आ रही है और रेलवे सोसाइटी जो है उसकी जगह कितनी आ रही है, कितने फिट जगह आ रही है? जी ये तो अभी कंफर्म नहीं हो रहा कुछ इस बारे में। ये कि रेलवे की तरफ से जो मार्किंग हुई है वो 200 फीट की हुई है काफ़ी जगह पर और काफ़ी एरियाज़ ये हैं कि जहाँ पर 250 की भी मार्किंग की गई है। जो यार्ड एरिया कहलाता है, स्टेशन एरिया कहलाता है, उनमें मुख्तलिफ़ किस्म की मार्किंग हुई है। तो अब जब आपके अफसरान हैं उन्होंने मार्किंग की है, इसके खिलाफ जब पूरी तरह से वो कंफर्मेशन हो जाएगी कि इस जगह रेलवे की है, तो उस जगह में जितनी भी इमारतें आ रही होंगी या जो भी रिहायशी होंगे, लोग होंगे या प्लॉट्स होंगे, जगह घर बने हुए होंगे, उन तमाम जो घर हैं या बिल्डिंग्स को डेमोलिश किया जाएगा? जी देखें, वो तो लाजमी बात है डेमोलिश होंगी। अगर तो वो ओरिजिनल अलाटी होंगे तो उनको ये कि वो रेलवे और काम से रब्ता करेंगे, हमारी पाकिस्तान रेलवे जो फिर हो सका उनसे वो करेंगे। अगर तो वो ओरिजिनल अलाटी उनके पास कोई इस तरह के दस्तावेज़ात मौजूद हैं कि वो ओरिजिनल लेकर बैठे हुए हैं तो उनको उनका मुतबादिल कुछ दिया जाएगा, कुछ सोचा जाएगा उनके लिए।
जी हाँ, जैसे कि गुलशन इकबाल में मौजूद रेलवे की जगह जहाँ पे हाशिम गोट जो कायम किया गया है, वहाँ पे जो झुग्गियाँ जो है कब्जा करके किराए पे दी गई हैं। वहाँ झुग्गियों पे रहने वालों की बातचीत आपने सुनी, उनका कहना है कि फ़ी झुग्गी उनसे महीने की 1000 रुपये किराया लिया जाता है और लाइट के बिल की मद में उनसे फ़ी झुग्गी हर महीने 500 से 600 रुपये जो है वो लिया जाता है। कैमरामैन फ़हीम शेख के साथ अनुषा आफ्ताब, चरणबका न्यूज़, कराची।